खेलो खेलो बच्चों खेलो। समो खेडड़ी खेड। हाँ मुँह कुमार गप चाहते मुँह कुमार ऐसे ऐसे ऐसे। हाँ उम्मे लाला तुम भी लगाओ तुम भी लगाओ। आप आ जाओ सुनो आ जाओ। अभी चला गया अपना रक्षा लेकर उस्मान अब्बासी साहब से जा रहे हैं अपने घर। खराब है और वो उसका रक्षे का वो गिर गया है दोबारा, तो अभी हम उसको सेट करने जा रहे हैं। तो अल्लाह करम करेगा, दुआ करें कि बारिश हो और ज़मीनें हमारी खुश्क पड़ी हैं, चलो घास वगैरह को पानी मिल जाएगा, तो अल्लाह रहमत करे। अभी ये हम दोबारा सेट करने वाले हैं। तो भाई लोग हमारे गांव में तेज़ आंधी चल रही है, इसके साथ साथ ब्लैक कलर के क्लाउड्स आए हुए हैं। तो इस तरफ से आप देख सकते हैं कि ये आंधी और इसके साथ ही क्लाउड्स, उनकी शक्ल देखें कैसे, लेकिन नहायत ही ख़तरनाक मौसम बना हुआ है। तो हम लोग आए हुए हैं यहाँ पे अपने दोस्तों के साथ, ये घास वगैरह है ये उठाने हुए आए हुए हैं। उस्मान अब्बासी देख रहे हैं आसमान का, ये देखें ये आसमान ना चक्कर खा रहा है जिसको पानी खाता है ना इस तरह का। तो ये कुदरत है अल्लाह ताला की देखें। और इसके अलावा जो है ना ये है ट्री अपना अनार का, तो इस पर अनार लगे हुए हैं। ये देखें ये अनार लगे हुए हैं। तो माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत और बेहतरीन मौसम बना हुआ है। कच्चे काफ़ी डेंजर। तो अभी ये बारिश आई है हमारे गांव में बहुत तेज़, पहले आंधी आई, तो अभी ये माशाल्लाह काफ़ी तेज़ बारिश हुई है। ये पानी आप देख सकते हैं। इसके अलावा हमारे घर से ये पानी निकल रहा है, अब्बू जान जा रहे हैं ये देखें। तो अजीज़ुल्लाह जो है ना अभी भी मतलब के बादल छाए हुए हैं आसमान पर, क्लाउड्स। तो उम्मीद है कि बारिश दोबारा भी आएगी, क्योंकि मौसम ने बताया है मज़ीद बारिशें होंगी।